यदि भाई लोग मैं बोलूँ कि मैं ब्लॉग नहीं बनाऊंगा तो आप लोग क्या कहोगे? भाई छोड़ दे। अरे भाई क्यों ब्लॉग क्यों छोड़ रहे हो बनाना? या फिर ये कहोगे तो छोड़ देना भाई, छोड़ दे, मेरे कहा जाता उसमें, छोड़ दे। कुछ लोग कहेंगे अरे भाई ऐसा क्यों कर रहे हो भाई, प्लीज़ यार ऐसा मत करो। और कुछ लोग कहेंगे कि तुम्हारी मर्जी, करो या छोड़ दो, मेरे को क्या मतलब, छोड़ दो। कुछ लोग तो यही कहेंगे छोड़ दो। कमेंट करके बताओ क्या करें, छोड़ दें या फिर ब्लॉग बनाएं? बताओ भाई, कमेंट करके बताओ प्लीज़ दोस्तों, कमेंट करके बताओ।